अस्सलामुअलैकुम। छोटे बच्चों के सीने की जकड़न, नज़ला, ज़ुकाम, बलगम, देसी अंडे की जर्दी लें। एक देसी अंडे की जर्दी का आपको चम्मच चाहिए, सफ़ेदी नहीं जर्दी। उसमें आप आधा चम्मच शहद मिलाकर अच्छी तरह मिक्स करो। रात को सोने से पहले, छोटे बच्चे हैं, 6 माह तक बच्चे हैं तो आप उंगली पर हल्का सा उन्हें चटा दो। 6 माह से बड़े हैं तो सुबह शाम 2 टाइम दे दें। और अगर 2 साल से ज़्यादा बड़े बच्चे हैं तो चम्मच का चौथा हिस्सा उन्हें 2 टाइम चटा दें। इंशाल्लाह 3 दिन में देखिएगा कि आपको बहुत ज़बरदस्त बच्चों में फ़र्क नज़र आएगा। छोटी सी रेमेडी यूज़ कीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।